पेंगुइन एक उड़ा रही समुद्री पक्षियों की प्रजाति है जो केवल दक्षिणी गोलार्ध में रहती है। पेंगुइन की अधिकांश प्रजातियां अंटार्कटिका में के आसपास रहती है, जहां वे प्रजनन करती है। समशीतोष्ण क्षेत्रों में निवास करते हैं। पेंगुइन एक जलीय पक्षी है जो समुद्र के किनारे बर्फीले इलाकों में रहती है। पेंगुइन के छोटे छोटे पैर होते हैं तथा इनकी ऊंचाई लगभग 35 सेंटीमीटर तक होती है। इसका वजन लगभग 1 किलो तक होता है। पेंगुइन का रंग अधिकांशतः पीठ पर काले रंग की रेखाएं या सिर पर सफेद धब्बे होते हैं। कुछ दुर्लभ पेंगुइन की आंखों के आइरिस लाल और पीले रंग के पाए जाते हैं। कुछ सैकड़ों की संख्या में होती है, लेकिन छोटे पेंगुइन की प्रजातियों की संख्या लाखों में होती है।